إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وقال الحسن البصري رحمه الله الدنيا كلها ظلمة إلا مجالس العلماء الله سبحانه وتعالى نے اس دنیا کے اندر بہت ساری مخلوقات کو پیدا کیا اور ان مخلوقات کو پیدا کرنے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالی نے بعض مخلوقات کو بعض مخلوقات پر فوقیت اور برتری اور فضیلت بخشی اور اللہ سبحانہ و تعالی نے ان مخلوقات میں سے سب سے زیادہ برتری اور فضیلت اللہ سبحانہ و تعالی نے انسانوں کو دی پھر انسانوں میں سے اللہ سبحانہ و تعالی نے انبیاء اور رسل کو سارے انسانوں پر فضیلت دی پھر انبیاء و رسولوں میں سے اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمارے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے انبیاء اور رسولوں پر فضیلت دی پھر اللہ سبحانہ و تعالی نے صحابہ کو فضیلت دی پھر صحابہ میں سے اللہ سبحانہ و تعالی نے عشرہ مبشرہ کو فضیلت عطا کی پھر عشرہ مبشرہ میں سے چار صحابہ کو فضیلت عطا کی پھر ان میں سے افضل بشر انبیاء کے بعد سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو بنایا اور اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالی نے اس امت کے علماء کو ساری امت پر فضیلت بخشی اور جو علم میں جس قدر زیادہ وسیع ہوگا جس کا علم زیادہ پختہ ہوگا اور عمل کے اعتبار سے جو زیادہ عامل رہے گا اس کا مرتبہ اور مقام اللہ سبحانہ و تعالی نے اتنا بلند رکھا ہے پچھلے خطبے کے اندر آپ لوگوں نے علماء کے فضائل اور ہمارے معاشرے کے حالات کے تعلق سے گفتگو سنی تھی انشاءاللہ آج کے خطبے کے اندر میں علماء کے حقوق اور حقوق کے تعلق سے اور ہمارے معاشرے کے کیا حالات ہیں اس تعلق سے انشاءاللہ کچھ گفتگو کروں گا اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا اللہ سبحانہ و تعالی سب سے پہلے مجھے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اس کے بعد ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے میرے بھائیوں ہمارے لیے ہمارے دینی مسائل کے حل کے لیے ہمارے پاس صرف ایک ہی جماعت ہے ہمیں اپنے دین کے اعتبار سے کوئی بھی مسئلہ پیش آئے ہمارا وہ مسئلہ نہ ملک کا وزیر اعظم حل کر سکتا ہے اور نہ ہی آپ کے خطے کا کوئی سیاستدان اس مسئلے کو حل کر سکتا ہے اگر اس مسئلے کو کوئی حل کر سکتا ہے آپ کی اگر کوئی رہنمائی کر سکتا ہے تو وہ عالم ہے جو آپ کو سیدھے راستے کی طرف آپ کی رہنمائی کرے گا آپ کو خیر کی طرف لے کے جائے گا اگر آپ کا قدم شر کی طرف بڑھ رہا ہوگا تو آپ کی آخرت کی فکر کرتے ہوئے آپ کو شر سے روک کر آپ کو جنت کے راستے کی طرف آپ کی رہنمائی کرے گا اور یہ تڑپ اور یہ جستجو اور یہ اپنے بھائیوں کے حق میں تڑپ صرف علماء کے دل میں پائی جاتی ہے میرے بھائی اس کے علاوہ الا من رحم اللہ بعض لوگوں کے دلوں کے اندر یہ کیفیت ہوتی ہے لیکن اکثر علماء انبیاء کے بعد اس امت کے لیے رحیم شفیق مربی
محسن اگر کوئی ہیں تو علماء ہیں, اور کیوں نہ وہ ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, کہ اللہ تعالی جس کے ساتھ بلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا کرتا ہے. امام اہل سنہ امام آجری رحمہ اللہ ابو بکر الآجری رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے علماء کے ساتھ بلائی اور خیر کا ارادہ کیا, اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے انہیں علم کی دولت سے نوازا, انہیں دین کی سمجھ دی. ورنہ دنیا کے اندر تو بے شمار لوگ ہیں لیکن اللہ سبحانہ و تعالی نے علم کے لیے بلائی اور خیر کے لیے صرف علماء کو چنا, کیونکہ وہ اس کے اہل اور اس کے مستحق ہیں, ان کے علاوہ کوئی اس کے اہل اور مستحق نہیں. اور اسی طریقے سے امام ابن القیم رحمہ اللہ نے بھی اسی طرح کی بات کہی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے خیر اور بلائی علماء کے حصے میں اس لیے ڈالی کیونکہ علماء اس کے مستحق ہیں. کیونکہ بلکہ امام آجری رحمہ اللہ نے ایک جگہ پہ یہ بات بیان فرمائی ہے کہ علماء روشنی کے مینار ہیں, تاریکی اور ظلمت میں لوگوں کے لیے دیا ہیں, لوگوں کے لیے نور اور روشنی کا سبب ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بے شمار احادیث کے اندر اہل علم کی فضیلت بیان فرمائی ہے, جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, من سلک طریقا یلتمس به علما سهل الله له بطریق الى الجنہ, کہ جو علم کے راستے پہ چلتا ہے اس کا مقصد کیا ہوتا ہے, اس کا مقصد صرف علم ہے. میرے بھائیوں, میں آپ کے ہو سکتا آپ کو معلوم ہو لیکن آپ کے ذہن میں یہ بات ڈالوں کہ جتنے بھی علماء ہیں جو علم حاصل کرتے ہیں طالب علم کی زندگی میں, اللہ کی قسم اکثر علماء کا مستقبل اندھیرا ہوتا ہے. انہیں معلوم ہوتا ہے کہ ہم پڑھ لکھ جائیں گے ہمیں کوئی اچھی جاب نہیں ملے گی, وہ اچھی نوکری اچھی جاب کی تلاش میں علم حاصل نہیں کرتے. ان کے علم حاصل کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم سب سے پہلے جہالت کو اپنے آپ سے دور کریں اور اس کے بعد عوام کی جہالت کو دور کریں, اور ہم دین کا صحیح علم حاصل کر کے لوگوں کو دین کی طرف صحیح رہنمائی کریں. انہیں معلوم ہے آج کے معاشرے کے اندر اگر کوئی علم حاصل کر رہا ہو تو کیا اس کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ پڑھ لکھنے کے بعد میری کیا حیثیت ہوگی, میرا کیا مقام و مرتبہ ہوگا, میں کتنا کماؤں گا, میں کتنا آگے نکلوں گا, لوگوں کے درمیان میری کتنی. میرے بھائی سب معلوم ہے, سب معلوم ہے, اس کے باوجود بھی وہ پڑھتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ الحمدللہ ہو سکتا ہے 5% ایسے ہوں لیکن اکثر طالب علموں کی جو نیت ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے جو امام احمد رحمہ اللہ نے بیان فرمایا کہ طلب علم کی مقصد ہے رفع الجہل عن نفسی, کہ جہالت کو دور کرنا سب سے پہلے اپنے آپ سے اور اس کے بعد دوسرے لوگوں سے. آپ کا بچہ کوئی بھی تعلیم حاصل کرتا ہے, آپ کے بچے کے ذہن میں بھی اور آپ کے ذہن میں بھی یہ خواب رہتا ہے کہ میرا بچہ اگر ڈاکٹر بن رہا ہے تو اتنا مجھے کما کے دے گا, اتنی اچھی سیلری ہوگی, انجینئر بن رہا ہے تو اس کی اتنی اچھی سیلری ہوگی, کوئی اور تعلیم حاصل کر رہا, ہر والد کا یہ خواب رہتا ہے کہ وہ اچھا کما کے دے گا. لیکن ایک وہ باپ جو اپنی اولاد کو دین کی تعلیم دیتا ہے, اللہ کی قسم وہ کبھی اس کی طرف نہیں دیکھتا ہے, وہ کبھی اس کی طرف نہیں دیکھتا ہے. ہاں اگر اس کی تمنا اور آرزو رہتی ہے تو یہ ضرور رہتی ہے کہ میرا بیٹا نبی کے مصلے کا وارث بنے, میرا بیٹا نبی کے منبر کا وارث بنے, میں اپنی زندگی میں موت سے پہلے میرے بیٹے کو اللہ اور اللہ کے رسول کی باتیں لوگوں کو بتاتے ہوئے سنوں اور میرے دل کو یہ خوشی محسوس ہو کہ میرا بیٹا آج امت کے لیے قائد اور رہنما بن گیا, یہ ضرور تڑپ ہوتی ہے. اس لیے میرے بھائیو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو علم کے راستے کو اختیار کرتا ہے, علم کے راستے کو اختیار کرنا دراصل جنت کے راستے کو اختیار کرنا, جو علم کے راستے پر چلتا ہے اللہ اس کے لیے جنت کے راستوں کو آسان کر دیتا ہے. کیوں؟ انشاءاللہ میں امام آجری رحمہ اللہ کا ایک قول آپ کے سامنے بیان کروں گا. امام آجری رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ جو علماء ہیں
से उलमा के पास, उलमा के अंदर खैर और खैर और भलाई भलाई है। अगर वो इल्म हासिल करते हैं तो वो तालिब इल्म है, तालिब इल्म अफजल मखलूक है। अल्लाह सुभानहु व तआला, अल्लाह सुभानहु व तआला के फरिश्ते उनके लिए पर बिछाते हैं, ज़मीन की मखलूकात, ज़मीन आसमान की मखलूकात उनके लिए रहमत और मगफरत की दुआएं करती हैं। और अगर वो लोगों को दीन की दावत दे रहे हैं तो भी लोग उनके इल्म से फ़ायदा हासिल कर रहे हैं, ये भी उनके लिए खैर और भलाई है। अगर उनसे कोई मसला पूछा जा रहा है और वो मसले के अंदर और लोगों की सही रहनुमाई कर रहे हैं तो उनके लिए भी उसमें भी खैर और भलाई और अजर है। अगर वो किसी को पढ़ा रहे हैं, तालीम दे रहे हैं, इल्म सिखा रहे हैं तो भी उनके लिए खैर है, क्योंकि इल्म सिखाने वाला, कुरान की तालीम देने वाला, कुरान की तालीम हासिल करने वाला ज़मीन की सबसे बेहतरीन मखलूक है। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ज़मीन के अंदर सबसे बेहतरीन मखलूक कौन है, जो कुरान की तालीम दे और कुरान की तालीम हासिल करे। और इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह ने क्या फरमाया, कुल्लु दुनिया वुल्मा इल्ला मजालिसुल उलमा, कि पूरी दुनिया अंधेर नगरी है, पूरी दुनिया अंधेर है, तारीक है, सिवाय उलमा की मजालिस के, सिवाय उलमा की मजालिस के। इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने उलमा का जो शर्फ और मकाम रखा है वो किसी से भी मख्फी और पोशीदा नहीं है। उलमा के हुकूक के ताल्लुक से अगर हम बात करें तो उलमा के हुकूक, क्योंकि उलमा उम्मत में अफजल मखलूक हैं तो जो जिस कदर अज़्म, जो जिस कदर दर्जे में अजीम होगा उसके हक भी लोगों पर उतने ज़्यादा होंगे। और अल्लाह सुबहानहु व तआला ने सबके हक बनाए। एक औलाद का वालिदैन पर हक है, एक वालिदैन का औलाद पर हक है, बीवी का शोहर पर हक है, शोहर का बीवी पर हक है। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने सब पर एक हुकूक रखे हैं और क़यामत के दिन अल्लाह सुबहानहु व तआला सब लोगों से उनके हुकूक के मुतालिक सवाल करेगा। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुल्लुकुम मसऊलुन अन रईयती, कि क़यामत के दिन तुम में से हर एक जो उसके ऊपर हक अल्लाह सुबहानहु व तआला ने रखा है, जो जिम्मेदारी रखी है, उसके ताल्लुक से उसे सवाल किया जाएगा, वो कोई भी हो, औलाद के ताल्लुक से भी। और मेरे भाइयों, औलाद के ताल्लुक से आज जो हमारी हालत है, अल्लाह हमारे हालात पर रहम फरमाए। हमने अपनी औलाद को हर चीज की तालीम दी है, नहीं दी तो दीन की तालीम नहीं दी। दीन की तालीम हासिल करने के लिए आज हमारे पास 24 घंटों में से ज़्यादा आधा घंटा, और बहुत ज़्यादा अगर हमने तीर मार लिया तो 15-20 मिनट हमारे पास वक्त है बस। सबसे कम वक्त हमारे पास इल्म हासिल करने के लिए है, सबसे कम पैसा हमें इल्म पर खर्च करना है, शरई इल्म पर खर्च करना है। बाकी कोई भी चीज़ पर अगर आपको खर्च करना हो, शैतान हमें गुमराह कर दे। हम शॉपिंग करने जाते हैं, 1000 रुपये खर्च कर देते हैं। कितने ऐसे लोग हैं जो साल में कहीं सैर व तफरी के लिए जाते हैं, एक एक रात की होटल के 10,000 बिल होते हैं, वो लोग पे करते हैं। लेकिन अगर एक आलिम को उसका हक ये नहीं कि आप उस पर एहसान कर रहे, वो आप पर एहसान कर रहा है कि आपके घर पर आकर आपके बच्चों को शरीय इल्म दे रहा है। मैंने पहले भी कहा था कि ये सही नहीं है। सलफ, मुझे नाम याद नहीं है, सलफ में देखिए, सलफ थे, एक बादशाह ने ये कहा कि आप मेरे महल में आइए और मेरे महल में आकर मेरे बच्चों को सही बुखारी पढ़ाइए। उन्होंने मना कर दिया कि पढ़ना आपके बच्चों को है, मैं नहीं आऊँगा, आपके बच्चे मेरे पास आए, क्योंकि मैं आपके घर पे आके अगर इल्म को अपने तुम्हारे बच्चों को पढ़ाऊँगा तो ये इल्म की तौहीन है। और मेरे भाई, अल्लाह की कसम, ये उलमा का आज तुम्हारे ऊपर बहुत एहसान है, ये उलमा की मजबूरी है। जो भी है, एक आलिम बैल बजा के 2 मिनट 1 मिनट इंतज़ार करेगा तुम्हारे घर के दरवाजे पे, और वो भी मैंने अक्सर उलमा से ये मालूम किया है, फीस उनको एक तो कम दी जाती है तो वक्त पे नहीं दी जाती है। आज से 5 साल 10 साल पहले जो उलमा की फीस थी ट्यूशन की, आज भी वही है। आपकी नौकरी, आपकी जॉब के अंदर तरक्की हुई,
चीज सारी चीजों की कीमतों में जो है बढ़ोतरी हुई नहीं, उलमा की सैलरी में, उलमा की तनख्वाह में, उलमा के हक में बढ़ोतरी नहीं होगी। क्यों? क्यों उलमा बेचारे कुछ बोलते नहीं। सबसे मजलूम कौम अगर आज के माशरे के अंदर है तो उलमा है। मेरे भाइयों, शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह का मैं एक वाक़या आपको बताता हूँ, हो सकता है आप लोग की नसीहत के लिए और आप और मेरी नसीहत के लिए वो बेहतरीन वाक़या साबित हो। शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह मदीना यूनिवर्सिटी के अंदर मौजूद थे। आपको बाहर तलबा से ये खबर मिली कि एक अफ्रीका का तालिब इल्म है जो कई दिनों से जो खुब्ज मिलती है, आप रोटी जिसको कहते हैं बक्कालों पे, वहाँ पे मिलती है दुकानों पे, शेख को खबर दी गई कि अफ्रीका का एक तालिब इल्म कई दिनों से सिर्फ ब्लैक टी, चाय, ब्लैक टी और वो रोटी में गुजारा कर रहा है। हम भी सुनते हैं अपने भाइयों का जिक्र के कितने हमारे भाई ऐसे हैं जिनके घरों में राशन नहीं है, कितने भाई ऐसे हैं जिन्होंने घर के रेंट नहीं भरे, घर के ऑनर आके उनको जलील कर रहे हैं, उनको गालियां दे रहे हैं, लेकिन हमें हमारी दिलों के अंदर कोई एहसास नहीं जागता। शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह ने यह वाकया सुना तो आप रो दिए और आपने फौरन हुक्म दिया कि मेरी कार को बेच दिया जाए। वो कार जिससे शेख रहमतुल्लाह मदीना यूनिवर्सिटी दिल्ली आते थे ड्राइवर के साथ और इल्म जो है उससे जो है लोगों को पढ़ाते थे, कहा कि मेरी कार को फौरन बेच दिया जाए और इस कार की जो कीमत है वो सारी की सारी कीमत उस तालिब इल्म को दे दी जाए। क्यों? क्योंकि शेख रहमतुल्लाह खुद आलिम थे, उन्हें मालूम था एक तालिब इल्म की कैफियत। और मेरे भाइयों, ये कोई भी इल्म हासिल करने वाला आपको बता सकता है। आज हमारे बच्चे को अगर दिन में रात में किसी भी वक्त भूख लगती है हम फौरन उसे खाना देते हैं। एक मदरसे के अंदर पढ़ने वाले तालिब इल्म को कितने वक्त खाना मिलता है? दो वक्त या ज़्यादा से ज़्यादा तीन वक्त नाश्ते। और नाश्ता भी मदारिस का भी क्या हाल है, कैसे वहाँ पे कैसा खाना दिया जाता है हम जानते हैं। वो लोग भी क्या करेंगे? आज हम लोगों से 10 लोगों की परवरिश नहीं होती, वो सैकड़ों लोगों की परवरिश करेंगे तो आखिर हम ही हैं उनको देने वाले, कहाँ से वो अच्छा खिलाएंगे। लेकिन मेरे भाइयों, अल्लाह की कसम, जब ये तालिब इल्म मदरसे की ज़िंदगी में जब उन्हें रात को भूख लगती है या दिन के किसी हिस्से के में भूख लगती है, वो नाश्ते का इंतज़ार करते हैं कि कब हमें नाश्ता मिलेगा, हमारी भूख मिटेगी। बसा औकात ऐसा खाना मिलता है कि अगर आपको दिया जाए आप मुंह पे मार देंगे, लेकिन वो तालिब इल्म खाता है। क्यों खाता है? उसे मालूम है कि मेरी भूख मिटाने का यही वाहिद जरिया है, अगर मैं नहीं खाऊंगा तो मैं मर जाऊंगा। मेरे भाइयों, आज आपके जो छोटे छोटे मासूम बच्चे जिनको आप अपने हाथों से नहलाते हैं, आप मदरसों का हाल देख जाके देखिए, जिनको आप अपने हाथों से नहलाते हैं ये मदरसों के अंदर पढ़ने वाले बच्चे खुद नहाते हैं, अपना कपड़ा भी खुद धुलते हैं। और अल्लाह की कसम, हमने अपनी आंखों से बाज़ तलबा को देखा, ऐसे ऐसे गरीब तलबा कि उनके पास नहाने के लिए, कपड़े धोने के लिए साबुन भी नहीं। आज तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने बहुत वसाइल दी और बहुत अहले खैर भी तलबा पर खर्च कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह की कसम हमने देखा और हमारे एक साथी हैं, आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बहुत ऊंचा मकाम दिया है, कई हज़ार हदीसों के हाफिज़ हैं। उनके बारे में हमने ये सुना कि जब सारे लोग कपड़े धो के चले जाते थे उसके बाद वो साबुन के छोटे छोटे टुकड़े जमा करके अपने कपड़ों को धुलते थे, या जो बच्चे साबुन छोड़ के जाते थे उस नहाने के बाथरूम वगैरह में उसको लेके नहाते थे। और यही कुर्बानियां देने वाला जब हमारे सामने आता है, हमारे माशरे के अंदर आता है, तो हम उसको क्या इज्जत देते हैं? हम उसकी कितना, हम उसका क्या एहतराम करते हैं? मेरे भाइयों, अगर आपको यकीन नहीं आता, आप मदारिस के अंदर कुछ दिन रह के देखें, वहां का खाना खाकर देखें, वहां पे आप सोकर देखें, तालिब इल्म ये सारी तकलीफें बर्दाश्त क्यों करता है? ताकि वो सही इल्म हासिल करके अल्लाह सुब्हानहु व तआला के दीन की नशर इशाद करें। अब जो उलमा के हुकूक, फ़ज़ीलत शेख इनायतुल्लाह मदनी हफ़िज़हुल्लाह ने एक किताब, शेख अब्दुर्रहमान अल-लुवैत की किताब है उलमा के हुकूक, उस किताब, वो किताब अरबी में, उनका तर्जुमा आप हफ़िज़हुल्लाह ने किया है, तकरीबन वो 240 सफ़हात की है वो किताब आप पढ़ें कि उलमा के हक उम्मत पर कितने। हम एक दो खुतबों में इसके अंदर इसको बयान नहीं कर सकते, फिर भी कुछ हुकूक
जो मैंने नोट किए हैं मैं आपके सामने बयान करता हूँ, आप लोग गौर से सुने और आप कोशिश करें कि आप इन हकूक़ में किसी भी तरह की कोई कोताही न करें। देखो मेरे भाइयों, उलमा का सबसे पहला हक यह है कि उलमा से मोहब्बत की जाए। क्यों? मैं मुख्तसरन बात अर्ज करूँगा, क्योंकि ईमान वालों से, अल्लाह से डरने वालों से मोहब्बत रखना ये ज़रूरी है और उलमा सबसे ज़्यादा इसके मुस्तहिक और अहल है। नंबर दो, उनकी तअज़ीम और उनका एहतराम किया जाए, उनकी इज़्ज़त की जाए। क्यों? कि उलमा आपकी सही बात की तरफ रहनुमाई करते हैं, दूसरे लोगों की बनिस्बत आपकी इज़्ज़त और एहतराम के सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है? उलमा हैं। उसके बाद तीसरी चीज़, उलमा की ताईद और मदद की जाए। ताईद और मदद यानी वो दीन का कोई काम कर रहे हैं तो उनके रास्ते में रोड़े अटकाने के बजाय उनकी मदद की जाए, वो किसी भी एतबार से हो, किसी भी एतबार से हो, ज़रूरी नहीं है कि पैसे के एतबार से। जो भी आपको अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है, आप अपनी सलाहियत के मुताबिक उनका तआवुन, उनकी हेल्प करें। क्यों? तआवनु अलल बिर्रि वत्तक्वा, नेकी और तकवा के मामले में अल्लाह सुभान व तआला का हुक्म है कि तआवुन करो, मदद करो। और आप जो देख रहे हैं कि जितने भी बड़े बड़े उलमा के हम नाम सुनते हैं, ये उलमा कामयाब क्यों हुए? इन उलमा के पीछे लोगों का हाथ था, उन्होंने उलमा की ताईद की, नुसरत की। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह का आप नाम सुनते हैं, शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह ने सरजमीन हिजाज में इतना इनकलाब क्यों लाया? क्योंकि शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह को इमाम सऊद रहमतुल्लाह की नुसरत और ताईद थी, वो उनकी हेल्प करते थे, वो उनके लिए सहारा थे, इसलिए आपने बेफिक्र होकर के काम किया। यहाँ तक कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तदाई ज़िंदगी देख लीजिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन का काम किया, जो मक्की दौर है, मक्की दौर का जो इब्तदाई दावत का ज़माना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े मददगार कौन थे? अम्मा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा। ना आप सल्लम को बच्चों की फिक्र है, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सल्लम को घर के अखराज की फिक्र है, किसी चीज़ की फिक्र नहीं। आप बेपरवाह होकर के दीन का काम किया करते थे। इसीलिए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल, अभी थोड़ी देर में आपके पास खदीजा आने वाली है, आप उन्हें मेरा और मेरे रब का सलाम कहिए। क्योंकि अम्मा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुश्किल हालात में बहुत साथ दिया। इसलिए मेरे भाइयों, उलमा की नुसरत और ताईद करना ये हमारे ऊपर हक है, हमारे लिए ज़रूरी है कि हम उनकी नुसरत और ताईद करें। नंबर चार, उलमा की गलतियों और जो लफ्जिशें हैं उनसे कोई गलतियां हो जाती हैं तो उन पर पर्दापोशी करें। अब आप ये सोच रहे हो कि मैं अपने मतलब की बात कर रहा हूँ, पहली बात, मैं अपने आप को आलिम नहीं कहता, मैं एक तालिब इल्म हूँ दीन का अदना सा। लेकिन उलमा की गलतियों पर पर्दापोशी करना, इसमें दरअसल एक बहुत बड़ा फ़ायदा और मसलहत है, और पर्दापोशी न करने की वजह से बहुत बड़ा दीन का नुकसान है। इसीलिए उलमा ने इस हक को, इसलिए जो है उलमा उम्मत ने इस हक को बयान किया। उलमा की गलतियों पर पर्दापोशी करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अगर आप उलमा की ऐब को लोगों के दरमियान बरमला बयान करेंगे, लोगों के सामने बयान करेंगे, तो लोग क्या करेंगे? लोगों का उलमा से एतमाद उठ जाएगा, और जब लोगों का उलमा से एतमाद उठेगा तो लोगों का इल्म से एतमाद उठ जाएगा, और जब इल्म से एतमाद उठ जाएगा तो लोग दीन से क्या हो जाएंगे? दीन से दूर हो जाएंगे। तो उलमा की गलतियों पर पर्दापोशी करना, इसमें दीन का बहुत बड़ा फ़ायदा है। इसलिए उलमा और उमरा, ये उलमा और उमरा, उमरा यानी मुसलमान बादशाह, इन दोनों की जो गलतियाँ हैं, इसके ताल्लुक से अहले सुन्नत वल जमा का ये उसूल है कि अगर इनसे कोई गलती हो जाती है, उलमा से मुराद उलमा अहले सुन्ना, सही मनहज के उलमा, बेजा की उलमा यहाँ मुराद नहीं है, सही मनहज के उलमा, सलफी उलमा, अगर उनसे कोई गलती हो जाती है तो उमरा और उलमा को आप अकेले में नसीहत करेंगे, आप अलल ऐलान उन पर रद्द नहीं करेंगे, क्योंकि इससे फितना होगा। अगर आप बादशाह पर अलल ऐलान रद्द करेंगे तो बादशाह अपने पावर को इस्तेमाल करेगा, आपका नुकसान होगा, और अगर आप उलमा पर अलल ऐलान रद्द करेंगे तो दीन का नुकसान होगा। इसलिए मेरे भाइयों, इस चीज़ को भी ध्यान रखना हमें ज़रूरी है। नंबर पाँच, शायद कि कोई करता हो, उलमा का एक हक उम्मत पर ये भी है, जो भी उलमा शुरू से लेकर जो कयामत तक जो भी आने वाले हैं, उलमा के लिए दुआ और इस्तिग़फ़ार करना। अब आप लोग, आप
اپنے نفس کا محاسبہ کر لیں, اپنے آپ سے پوچھ لیں کہ آپ نے کبھی کسی عالم کے لیے دعا یا استغفار کیا کیا نہیں. یہ آپ پر حق ہے علماء کا. اگر ان کی کوئی لفظی خطا ہو جاتی ہے آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کی غلطیوں کو تم معاف فرما. کیوں؟ اس کی دلیل بھی قرآن کے اندر موجود ہے. والذین جاؤوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. لیکن میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا, صرف آپ کو پوائنٹ بتا رہا ہوں. اور ایک اہم حق یہ ہے کہ یہ عام ہے کہ اگر کوئی بھی انسان کسی سے بھی غلطی ہو جاتی ہے, سلف کا اصول یہ ہے کہ آپ اس کے لیے عذر تلاش کریں. کیا تلاش کریں؟ عذر تلاش کریں. جیسا کہ بعض سلف کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر میرا بھائی میرے تعلق سے اگر کوئی غلط بات کرتا ہے یا مجھے یہ بات سنائی دیتی ہے کہ اس نے میری برائی کی ہے, تو میں اس کے لیے ایک نہیں دو نہیں 70 عذر تلاش کرتا ہوں کہ ہو سکتا ہے اس نے یہ بات ایسی میں کہی ہو, ایسے کہی ہو, سننے والے کو غلطی ہوئی. ہو سکتا ہے اس نے اس لیے بات کہی ہو کہ اس کا مراد غیبت چگلی نہ ہو. ہو سکتا ہے اس نے میری اصلاح کے لیے ایسی بات کہی ہو. ہو سکتا ہے اس کی زبان سے ایسی بات نکل گئی ہو. یعنی عذر تلاش کرنا. اور ہم لوگوں کی آج یہ حالت ہے کہ ہم عذر تلاش کرنے والے ہیں ہی نہیں بالکل. اور بعض سلف کے بارے میں آتا ہے کہ اگر انہیں کوئی کہتا تھا کہ آپ کی فلاں نے برائی کی ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ میں اس چیز کو سنتا نہیں, اس کان سے سنتا ہوں اس کان سے نکال لیتا ہوں. اور بعض سلف سے جب کسی کی برائی بیان کی جاتی تھی تو وہ برائی کرنے والے پر غصہ اور ناراض ہوتے تھے کہ میں اپنے بھائی سے محبت کرتا تھا, تو نے یہ باتیں مجھے بیان کر کے میرے بھائی کے دل میں مجھ سے جو ہے نفرت پیدا کرنے کی کوشش کی. اس لیے علماء کے لیے عذر تلاش کرنا یہ میرے بھائیوں ضروری ہے. اب اس کے بعد کچھ اہم باتیں جو سلف کے اقوال کے تعلق سے ہے میں آپ کو بیان کرتا ہوں, آپ سنیے. عون بن عبداللہ رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ قلت لعمر بن عبد العظیم, میں نے عمر بن عبد العظیم رحمہ اللہ سے, عمر بن عبد العظیم رحمہ اللہ کا آپ لوگ جانتے ہیں, عمر بن عبد العظیم رحمہ اللہ سے کہا کہ یقال کہ کہا جاتا ہے ان استطعت ان تكون عالما فكن عالما, اگر تمہاری یہ طاقت ہے, تم اس بات کی طاقت رکھتے ہو کہ تم عالم بن سکو تو بنو. فان لم تستطع فكن متعلما, اگر تم عالم بننے کی طاقت نہیں رکھتے ہو تو طالب علم بنو. فان لم تكن متعلما, اگر تم طالب علم بننے کی بھی طاقت نہیں رکھتے ہو تو ان سے محبت کرو. کن سے؟ علماء سے اور طالب علموں سے. فَإِن لَمْ تُحِبْهُمْ, اگر تم ان سے محبت نہیں کر سکتے, اس کی بھی طاقت نہیں ہے, تو پھر فَلَا تُبْغِضْهُمْ, تو ان سے بغض نہ رکھو, ان سے نفرت نہ کرو. کاش کہ ہمارے معاشرے کے لیے ایک بہترین قول ہے یہ. اگر ہم اس قول پر عمل کر لیں اللہ کی قسم ہمارے معاشرے کے اندر خیر اور بلائی آ سکتی ہے. اور اسی طریقے سے امام سفیان بن عوینہ رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں ارفع الناس منزلۃ عند اللہ, اللہ کے نزدیک لوگوں میں سب سے زیادہ درجے کے اعتبار سے اگر کوئی لوگ ہیں, ہم الرسل والعلماء, وہ رسول اور علماء. کیوں؟ رسولوں کی وراثت اللہ تعالیٰ نے کن کو دی؟ علماء کو دی. اور سہل بن عبداللہ تستوری رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں من اراد النظر الى مجالس الانبیاء, جسے یہ شوق ہو, جس کی یہ چاہت ہو کہ وہ انبیاء کی مجلسوں کو دیکھے, فَلْيَنْظُرْ إِلَى مَجَالِسَ الْعُلَمَاءِ, تو اسے چاہیے إِلَى مَجَالِسِ الْعُلَمَاءِ, تو اسے چاہیے کہ وہ علماء کی مجالس کو دیکھے. کیوں؟ کیونکہ علماء کی مجالس دراصل کس کی مجالس ہیں؟ دراصل انبیاء کی مجالس ہیں. اس لیے میرے بھائیوں ہمیں چاہیے کہ ہم ان چیزوں پر غور کریں. اور ایک اہم بات, پچھلے خطبے کے سے کسی بھائی نے سوال کیا تھا کہ کون سے عالم کی عزت کرنی چاہیے, کیا ہم ہر عالم کی عزت کریں؟ پہلی بات یہ کہ علماء کی پہچان کیا ہے؟ علماء کی پہچان سیدھے سادھے الفاظ میں یہ ہے کہ عالم وہ ہے جسے قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا صحیح علم ہو, اور عالم وہ ہے جس نے علم علماء کے پاس حاصل کیا, جس نے علماء کے اندر علم حاصل کیا, علماء کی رہنمائی میں قرآن کی تفسیر پڑھی, علماء کی رہنمائی میں احادیث کی شرح پڑھی, اور علماء کی رہنمائی میں جو علوم ہیں, چاہے وہ علم التفسیر ہو, چاہے علم الحدیث ہو, چاہے اصول الفقہ ہو, چاہے علم الفقہ ہو, جو بھی ہیں, سارے علوم کو علماء سے پڑھا, کتابوں سے نہیں, انٹرنیٹ سے نہیں, بلکہ علماء کون ہیں؟ جنہوں نے علماء سے علم حاصل کیا, اور پھر ان کے علماء نے
इस बात पर गवाही दी कि ये लोगों को दर्स देने के अहल हैं और ये हकीकत में आलिम है, लोगों की रहनुमाई कर सकता है, या उनके पास कोई शहादा वगैरह मौजूद हो तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं। अगर हमें मालूम है कि इसके पास कुरान और सुन्नत का सही इल्म है और इसने उलमा से इस इल्म हासिल किया है तो वो सही आलिम है। उसके बाद कि हमें कुन किन उलमा की इज्जत करनी चाहिए, देखिए जो सही मनहज के जितने भी उलमा हैं सबकी हमें इज्जत करनी है और एहतराम करना है। और मैंने उसूल हक आपको बता दिया, अगर उनकी गलती हो जाती है तो क्या करना है, उज़्र तलाश करना है, उनकी गलतियों पर पर्दा डालना है। लेकिन अगर कोई आलिम ऐसा है जिस आलिम की वजह से मुआशरे के अंदर बिदआत फैलती हो या उसकी वजह से उम्मत के अंदर शिर्क फैल रहा हो, तो फिर जो आलिम वो बिदअत बयान कर रहा है और शिर्क फैला रहा है उसका हम रद्द करेंगे। ये उसूल अहले सुन्ना वल जमा का है, क्योंकि जो हमारा कलिमा है कलिमतुत्तौहीद के दो अरकान हैं, अल-इक़रारु वन-नफ़्यु, कि एक है इकरार और दूसरा इनकार। तो बातिल का इनकार करना, बातिल पर रद्द करना ये ज़रूरी है। अगर आप बातिल पर रद्द नहीं करेंगे, बातिल पर खामोश रहेंगे, तो फिर लोग गलत रास्ते की तरफ जाएंगे। इसलिए जो उलमा मुआशरे के अंदर बिदअत फैला रहे हैं या शिर्क फैला रहे हैं या दीन की जो है शबी को बिगाड़ रहे हैं, उन पर रद्द किया जाएगा, रद्द किया जाएगा बेहतर तरीके से। उनकी जो गलती है उनकी ज़ातियात में हम नहीं जाएंगे, उन्होंने जो इल्मी गलतियाँ की हैं इल्मी गलतियों का पोस्टमार्टम करके अवाम को उससे मुतनब्बे और ख़बरदार किया जाएगा। बाज़ लोग ये कहते हैं कि भाई फला आलिम ऐसा है, हम उसकी इज्जत क्यों करें। देखो मेरे भाइयों, आप एक बात याद रखें, अल्लाह सुबहानहु व तआला क़यामत के दिन हमसे उसके ताल्लुक से पूछेगा जो हम पर हक वाजिब है। मिसाल के तौर पर एक आलिम है बद अखलाक है, अच्छा नहीं है, तो अब क्या आप भी उसके साथ बद अखलाकी पर उतर आएंगे? नहीं, ये नहीं। आपके ऊपर हक क्या है कि आप उसका एहतराम करें, आप एहतराम करेंगे। अब वो अगर बद अखलाकी कर रहा, अल्लाह सुबहानहु व तआला उसे उसका हिसाब लेगा। इसी तरीके से आलिम के लिए बाज़ उलमा कहते हैं कि फला आदमी इतना बद अखलाक है, मैं क्या करूं? नहीं, आप पर अपना हक अदा करना, वो अपना हक अदा करेगा। आप आलिम होने के नाते आपका हक ये कि आप उसे नरमी से पेश आएं, सब्र करें, उसके खिलाफ बद अखलाकी पर ना उतरें, क्योंकि आपको अपने हक का हिसाब देना है, उसको अपने हक का हिसाब देना है। तो ये हमारे माशरे के अंदर ये दोनों मामलात में इफरात और तफरीत है। बाद लोग कहते हैं हम इस आलिम की इज्जत इसलिए नहीं करते कि वो इसका अहल नहीं है, और आलिम कहता है कि मैं इस आदमी की इज्जत इसलिए नहीं करता कि इसका अहल नहीं। हमको अपने हक का ख्याल रखना है। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने जो हम पर हक रखा है, कयामत के दिन हमसे उस हक के मुतालिक सवाल किया जाएगा। हम अपने हक का ख्याल रखें और बाकी चीज़ों को जो है छोड़ दें। इसी तरीके से बाद लोग ये कहते हैं, ये सब जो पिछला जो खुतबा हुआ था उसी से सवाल आते हैं, मैं आप लोग को वादे कर रहा हूँ कि बाद उलमा ऐसे हैं जो आवाम के सामने हाथ फैलाते हैं, मांगते हैं। इसका जवाब एकदम आसान है। मेरे भाइयों, मैं आपसे सवाल करता हूँ कि एक आलिम तो गैरतमंद होता है, आप आवाम में से कोई एक ऐसा आदमी नहीं होगा जो किसी के सामने हाथ फैलाए, इल्ला ये कि वो बहुत ज़्यादा मजबूर हो। जब वो मजबूर होगा तो किसी न किसी से बेचारा मदद मांगेगा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला तो डायरेक्ट उसके लिए उसकी मदद तो नहीं करेगा, किसी न किसी को वसीला और सहारा बनाएगा। जब हम उलमा की देख रेख नहीं करेंगे तो उस आलिम को किसी न किसी के सामने हाथ फैलाना ही पड़ेगा। तो इसमें जो गलती है दरअसल वो हमारे माशरे की है कि हमने ये दिन क्यों दिखाया कि एक आलिम लोगों से मांग रहा है। इसमें हमारी ज़िल्लत और हमारी रुसवाई है। और मैंने पिछले खुतबे के अंदर भी ये बात कही थी कि मेरे भाइयों, अगर इतने लोगों के दरमियान, इतने मजमे के दरमियान अगर एक आलिम की ये हालत है कि उसके घर में उसके पास वाशरूम और टॉयलेट नहीं है, तो इससे बढ़कर हमारे लिए दिल्लत और मकाम, दिल्लत का मकाम क्या हो सकता है। और कुछ दिन पहले एक मैसेज आया था, मुझे याद आया, मैं आपको सुना दूं कि मस्जिद की इंतजामिया में से किसी ने एक आलिम साहब से ये इल्तिजा की कि आप ये दुआ करें कि अल्लाह सुबहानहु व तआला मेरे बच्चे को अच्छी जॉब दे। तो उस आलिम ने ये दुआ की
कि अल्लाह फुलां साहब के बच्चे को अच्छी जॉब दे लेकिन तनख्वाह उतनी हो जितनी मेरी हो। तो इंतजामिया वाले बड़ा कुटे कैसे कैसे इसमें कैसे गुजर बसर होगा। तो आलिम साहब ने कहा कि मैं भी तो कर रहा हूं, मैं भी तो इसी माशरे का फर्ज हूं, और ये मेरी बात किसी, ये आम जनरल बात है, कोई इस बात कोई इसको अपने दिल पर ना ले। इंतजामिया वालों को जब आप देंगे नहीं तो इंतजामिया वाले कहां से देंगे। जब हम मसाजिद को अच्छा फंड नहीं देंगे तो इंतजामिया वाले कहां से देंगे उलमा को। तो मेरे भाइयों, ये पूरे माशरे और पूरी सोसाइटी की बात है। हमें चाहिए कि हम उलमा को बेनियाज कर दें, और अगर कोई आलिम वाकई बेनियाज होने के बावजूद भी लोगों से मांगता है तो ये उसके लिए आर है, और ऐसे आलिम को अपने अखलाक को सुधार लेना चाहिए। लेकिन अगर कोई आलिम इंतहाई मजबूरी की वजह से मांगता है किसी से, तो मेरे भाइयों इसमें हमारी कमी और कोताही है कि हमने उस माशरे के उस आलिम को इस अहल बना दिया कि वो लोगों से मांगने पर मजबूर है। और मेरे भाइयों, सिर्फ उलमा की बात नहीं है, ये एक मेरी आम बात है। अल्लाह की कसम, हमारे इस माशरे के अंदर कई ऐसे लोग हैं जिनके घरों में राशन नहीं रहता है, लोगों से नहीं कहते। कई ऐसे भाई हैं जिनके घरों के तीन तीन चार चार महीनों के रेंट नहीं भरे गए हैं, ऑनर आके उनको उनके बच्चों के सामने जलील और रुस्वा करते हैं, गालियां देते हैं। मेरे भाइयों, कोई बड़ा काम नहीं है। हमारी मस्जिद में कितने लोग हैं, अगर एक आदमी महीने का सिर्फ 100 अल्लाह की कसम अगर जमा करे, सिर्फ 100, और किसी के लिए कोई मुश्किल नहीं, मेरे भाई हम चाय पीने में ज़ाय कर देते हैं। अगर सिर्फ हम अपनी ताकत के मुताबिक हर आदमी अगर 100 भी फंड जमा करे, अल्लाह की कसम हमारे कितने भाइयों के घरों में राशन भर जाएगा, कितनों के रेंट अदा हो जाएंगे, कितने की बच्चों की स्कूल की फीस अदा हो जाएगी। और पिछले जुमे के अंदर भी मैंने इशारा किया था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि लोगों की हाजत को पूरा करना मेरे लिए मस्जिद नबवी के अंदर एक महीने के एहतिकाफ से भी ज्यादा पसंदीदा है। वो भी एहतिकाफ कौन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और एहतिकाफ किस जगह, मस्जिद नबवी में, और एहतिकाफ कितना, एक महीने का। लेकिन किसी मजबूर मुसलमान की ज़रूरत को पूरी कर देना, ये उससे भी ज़्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक अफजल है। मेरे भाई, कोई मुश्किल काम नहीं है। मुश्किल काम तब होता है जब हम किसी खास माशरे पर छोड़ देते हैं, किसी खास आदमी पर छोड़ देते हैं कि वो कर दे। एक आदमी अकेला कितना करेगा, सबके हालात ऐसे हैं। लेकिन मेरे भाइयों, अगर हम मिल बांट कर मिलकर ये काम करें, अल्लाह की कसम ये काम बहुत आसान है, और ये काम से बढ़कर और कोई अच्छा काम हो ही नहीं सकता। अल्लाह की कसम, आप लोगों की मदद करके देखिए, लोग आपको ऐसी दुआएं देंगे कि अल्लाह सुभान व तआला की रोजियों में भी बरकत दे देगा, अल्लाह की रिजा भी आपको हासिल होगी। अल्लाह की कसम, मैंने खुद इस बात को महसूस किया है कि जब आप किसी परेशान हाल की मदद करें जो बहुत ज़्यादा मजबूर हो, जैसे कोई बीमार है उसके पास इलाज के लिए पैसे नहीं है, जैसे कोई किसी के घर में राशन नहीं है, जैसे किसी का रेंट नहीं भरा पाए, आप उसकी ऐन वक्त पे मदद करो, अल्लाह की कसम उसके परेशान हाल दिल से जो दुआ निकलती है, खुद खुशी के साथ वो अल्लाह ताला से दुआ करता है, वो दुआ आसमान के दरवाजे खोल कर अर्श तक पहुँच जाती है। इसलिए मेरे भाइयों, ये काम कोई मुश्किल काम नहीं है, और ये हम करें सब मिलके। एक ऐसी हम कमेटी बनाएं, सिर्फ महीने का 100 रुपया हम आराम से कर सकते हैं, और जो इससे ज्यादा कर सकते हैं वो इससे ज्यादा करें, और हम एक ऐसी तंजीम बनाएं जो लोगों की हेल्प करे। मेरे भाइयों, ये हमारे लिए बहुत खैर का काम है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माशरे को हम देखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जब कोई परेशान हाल आते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेंबर पर खड़े हो जाते और लोगों को सदक़े पर उबारते थे, और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अपनी इस्तेआत के मुताबिक जो कुछ रहता पेश कर देते थे। मेरे भाइयों, हमें ज़्यादा कुछ नहीं पेश करना, अगर हम मिलकर ये काम करें तो ये काम बहुत आसान हो जाएगा, और हमारे ज़रिए से अल्लाह सुबहानहु व तआला कई लोगों की अल्लाह सुबहानहु व तआला कई लोगों के लिए आसानी पैदा कर देगा। इसलिए मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि हम खिदमत खल्क की तरफ तवज्जो दें, और सबसे पहली बात तो हमारे लिए जो अहम ज़रूरी है वो होता है शरई इल्म, कि हम इल्म हासिल करें, और ख़ास करके तौहीद का इल्म और तौहीद को फैलाएं, और उसके बाद हम लोगों की हेल्प करें। इस ये बहुत खैर और भलाई का काम है। बहुत लोग अल्लाह की कसम परेशान हैं, अगर आप उनकी परेशानियां सुनाएंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अल्लाह सुबहानहु व तआला हमारे दिलों के अंदर दर्द पैदा फरमाए। अल्लाह सुबहानहु व तआला हमें खैर के कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की तौफीक नसीब फरमाए, और अल्लाह सुबहानहु व तआला
हमें हमारी नीयतों के अंदर, हमारे आमाल के अंदर, हमारे कामों के अंदर अल्लाह सुबहानहु तआला इखलास और इलाहियत पैदा फरमाए। और अल्लाह सुबहानहु तआला से दुआ है, ए अल्लाह सुबहानहु तआला हमारे मुआशरे के अंदर शरई इल्म को आम फरमा। ए अल्लाह सुबहानहु तआला हम सबको एक दूसरे के हुकूक अदा करने की तौफीक नसीब फरमा। ए अल्लाह सुबहानहु तआला हम सबको एक दूसरों को मुआफ़ करने की तौफीक नसीब फरमा। मेरे भाइयों आखिरी एक गुजारिश, हमारे यहाँ एक बात यह है कि हम दिल के एतबार से बहुत गलीज है। गलीज मतलब वो अल्फाज नहीं, गलीज मतलब सख्त। अगर कोई भाई हमारे हक में कोई नातलफी कर दे हमारी कुछ, तो हम उसको माफ़ करने के लिए तैयार नहीं हो। ये बहुत बड़ी गलाजत है दिल की, यानी दिल की सख्ती। मेरे भाइयों हम अपने दिलों के अंदर कीना हसद बुख्स लेकर क्या करेंगे? हमको इससे कुछ फ़ायदा हासिल नहीं होना। हासिद अपनी हासिद जो है, कहा जाता है कि हासिद एक ऐसी आग जलाता है जिसके अंदर वो खुद ही जलकर राख हो जाता है, इसलिए इससे कोई फायदा नहीं है। मेरे भाइयों एक दूसरों को माफ़ करने वाले बनो। और मैं अल्लाह सुबहानहु व तआला की रिज़ा और खुशनूदी के लिए, अगर किसी भी भाई और बहन ने मेरे हक में कभी भी कोई बुरी बात कही हो या कह रहा हो या कहेगा, मैं अल्लाह की रिज़ा के लिए उनको माफ़ करता हूँ। इंशाअल्लाह मैं अल्लाह सुबहानहु व तआला से ये बात है, अल्लाह तू उन जिन्होंने भी मेरे हक में कोई भी बात कही, अल्लाह तू उनका मुआखिज़ा क़यामत के दिन न कर। मेरे भाइयों एक दूसरे को माफ़ करने वाले बनो। इंसान है, इंसान होने के नाते गलती हो जाती है, बातों बातों में बात निकल जाती है, मुआफ़ी और दरगुजर करने वाले बनो। मेरे भाइयों जब आप अपने दीनों को कुशादा करो, बुग्ज़ और हसद लेके आप जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते। जन्नत पाक और तय्यब लोगों को कबूल करेगी। जन्नत के अंदर वो दिल दाखिल होंगे जिनके दिल बुग्ज़ कीने हसद और अदावत से पाक होंगे। जन्नत सबसे पाकीदा और तय्यब चीज़ है, ला युक़बलु इल्ला तय्यबा, और जन्नत पाक और तय्यब लोगों को कबूल करेगी। इसीलिए जिन लोगों के अंदर नजासत और मैल और गंदगी होगी, अल्लाह सुबहानहु व तआला जहन्नम के अंदर डालकर उनकी गलाजत उनकी जंग को ख़त्म करके फिर नहर के अंदर साफ करके पाक और ताहिर करके अल्लाह सुबहानहु व तआला जन्नत में डालेगा। मेरे भाइयों कोशिश ये करो कि दुनिया से रुखसत होने से पहले पहले पाक और ताहिर बन जाओ, एक दूसरों को माफ़ करने वाले बनो। हम कीना और बोगदा हसद से हमें कुछ नहीं फायदा होने वाला, हम अपना नुकसान कर रहे हैं। एक दूसरों को माफ़ करें चाहे वो कितनी भी बड़ी गलती क्यों न हो। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और ये अखलाक का ऊंचा दर्जा है, ये आपकी रिफात और बुलंदी की बहुत बड़ा दर्जा है। ये कोई आपकी हकारत नहीं है आपके लिए, बल्कि लोगों को माफ़ करना ये तो बड़ी दलेरी और बड़ी बहादुरी और बड़ी शुजात का काम है। इसलिए मेरे भाइयों अल्लाह सुबहानहु व तआला से ये इल्तिजा और तौफीक मांगो कि अल्लाह ने अफ़ू दरगुज़र करने वाला बनाए। क्योंकि अल्लाह सुबहानहु व तआला क्या है, اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني, ए अल्लाह तू माफ़ी को क्या करता है, पसंद करता है। अफ़ और दरगुज़री अल्लाह की सिफत है। अल्लाह की सिफत जो है वो हमारे अंदर भी पैदा होनी चाहिए, मतलब अल्लाह की वो सिफत नहीं, नऊज़ु बिल्लाह, मतलब जब अल्लाह सुब्हानहु तआला माफ़ करने वाला है तो हमें भी अपने भाइयों को माफ़ करने वाला बना। बाकी जो अल्लाह की सिफात है, लैस कमिथलिही शैय वहुव समीउल बसीर, بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم.